हेलो फ्रेंड्स, आज हम आगे फिर से एक नया वीडियो लेके आज हम आप लोगों को एक सैमसंग का किट है उसके बारे में आप लोगों को जानकारी देंगे। कहाँ पर कितना वोल्टेज रहता है, ठीक है। तो पहले किट को देख लेते हैं कौन सा किट है हमारा। पहले तो किट को देख लीजिए, ये हमारा किट है। देख पा रहे हैं हमारा सैमसंग 21 इंच का टीवी पर लगता है। देख पा रहे हैं ये हमारा EST है, ठीक है। 004F4004800F हमारा प्रोसेसर है 9381PS। अब वर्टिकल सप्लाई है 817840 का। तो हम क्या करें, इसके हर वोल्टेज इम्पोर्टेंट वोल्टेज आप लोगों को जानकारी देंगे कहाँ पर कितना वोल्टेज रहता है। अगर ये जानकारी रहेगा तो आप लोगों का रिपेयर करने में आसान रहेगा। तो वीडियो को शुरू करते हैं। तो टीवी को पावर दे देते हैं। टीवी को हमने पावर दे दिया, ऑन हो गया। तो हम पहले क्या करेंगे, इसके सप्लाई वोल्टेज आप लोगों को दिखाएंगे। तो देखिए दोस्तों, ये हमारी इसके सप्लाई वोल्टेज है 127। उसके बाद हम जाएंगे, यहाँ पर देखिए 14 वोल्टेज ड्राइवर वोल्टेज है। देखिए एक वोल्टेज है 14 वोल्टेज। ऑडियो सप्लाई वोल्टेज है, ये हमारा ड्राइवर वोल्टेज है देखिए। और ये हमारा ऑडियो सप्लाई वोल्टेज। उसके बाद हम जाएंगे रेगुलेटर वोल्टेज। ये हमारा K7632 का रेगुलेटर है। देखिए इनपुट वोल्टेज 9 वोल्ट, ये दोनों इनपुट है हमारा। उसके बाद देखिए 2.9, ये हमारा ऑन ऑफ है 3, हमारा ग्राउंड पिन है। ये हमारा 2.6, हमारा 1.5, 8 वोल्ट, 3.3, ये हमारा 5 वोल्ट है। ये रेगुलेटर ऐसे कहाँ पर जाता है, देखिए ये हमारा 5 वोल्ट है, यहाँ से लेकर ऐसे पर जाता है। उसके बाद में यहाँ पर देखिए 8 वोल्ट का रहता है। ये हमारा 3.3 है। ये 5, 8 और 3.3 का ऐसे वोल्टेज है खुलने का। उसके बाद हम जाएंगे वर्टिकल सप्लाई वोल्टेज। वर्टिकल सप्लाई वोल्टेज देखिए यहाँ से होकर यहाँ पर आता है। ये हमारा वर्टिकल सप्लाई वोल्टेज है 14। और ये जो हमारा था ना, ये हमारा ड्राइवर वोल्टेज। और ये हमारा वर्टिकल सप्लाई नेगेटिव वोल्टेज है देखिए, यहाँ से तो यहाँ पर जाता है, वर्टिकल सप्लाई पर जाता है। वर्टिकल सप्लाई जो है ना 7840 का है। देखिए -13, -4, 0, 6, 0.6, 14, 13, -14। ये हमारा वर्टिकल सप्लाई वोल्टेज है। अब हम आप लोगों को ड्राइवर वोल्टेज देखिए, हमारा ओरिजिनल ड्राइवर सेक्शन है। ये हमारा इनपुट वोल्टेज है 11.7, ड्राइवर से निकल के जाता है 11.2। और ये हमारा एच आउट है 0.4। तो दोस्तों हमने कुछ इम्पोर्टेंट वोल्टेज आप लोगों को दिखा दिया। मेमोरी सप्लाई वोल्टेज दिखाते हैं 4.4, 4.4, ग्राउंड, हमारा इनपुट वोल्टेज 5 वोल्ट। अभी हम आप लोगों को साउंड IC वोल्टेज दिखाते हैं 14, 7, 6.6, 8, 6.7,
6.77 इस तरफ देखिए 6.9 7 6.5 6.6 7 8 0 6 7। तो हमने ऑडियो सप्लाई वोल्टेज आप लोगों को दिया पार्टिकल सप्लाई दिखा दिया, आउटपुट वोल्टेज पे आप लोगों को दिखा, आउटपुट वोल्टेज पे आप लोगों को दिखा, एसी सप्लाई वोल्टेज पे आप लोगों को दिखा दिया, ड्राइवर वोल्टेज भी चेक हो गया, रेगुलेटर वोल्टेज भी चेक हो गया। तो कुछ इम्पोर्टेंट वोल्ट मैंने आप लोगों को दिखाया है जिससे आप लोगों को रिपेयर करने में आसान रहे। तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब माई चैनल। थैंक यू।